तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दियो। सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन है, उसे प्रेस कर दियो, तो जब जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आगे साइड जो व्हील होता है उसमें से गाड़ी जब भी आप ड्राइव करते हो तो खड़खड़ सी आवाज़ आती है, तो उसे कैसे हटाएं। काफ़ी सारे सर्विस सेंटर पे आप गाड़ी लेकर जाएंगे तो वहाँ टाई रॉड चेंज कर देते हैं, जिससे कुछ टाइम के लिए आवाज़ चली जाती है, फिर 2 से 3 हज़ार किलोमीटर के बाद वापस आ जाती है। टाई रॉड ख़राब होने से भी आवाज़ आती है, बट सॉकर लूज़ होने से भी आवाज़ आती है। तो आप पहले सॉकर टाइट करके देखिए, अगर सही नहीं होता है तब आप टाई रॉड चेंज करवाइए। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कैप है, ये सॉकर का कैप है। आपको इस कैप को बस निकालना है। आप इस कैप को निकालने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं एक नट है। यहाँ आपको एक नट दिखेगा जिसमें कि आपका 18 नंबर का रेंच लगेगा, ऐसा वाला। तो आप 18 नंबर का रेंच इसमें सिंपली डाल के ऐसे, और आपको इसे क्लॉकवाइज घुमाना है। क्लॉकवाइज घुमाने से सॉकर टाइट होता है और एंटी क्लॉकवाइज घुमाने से सॉकर लूज़ होता है। तो आप क्लॉकवाइज घुमाइए, आपका सॉकर टाइट हो जाएगा। जब सॉकर टाइट हो जाएगा तो आपका जो खड़खड़ाहट वाली आवाज़ है वो चली जाएगी। मेन जो खड़खड़ाहट वाली आवाज़ होती है वो सॉकर का जो पिस्टन होता है, उसमें जो रॉड मूव करता है उसी से आती है जब वो लूज़ हो जाती है। तो आप इसे सिंपली टाइट कर दें। तो आपको ऐसे करके घुमाना है इसे। तो फ्रेंड्स, हल्का ही सा घुमाना है। आप इसे बस 2-3 राउंड घुमा के एक बार टेस्ट ड्राइव ले लीजिए। अगर फिर भी कड़कड़ाहट वाली आवाज़ आ रही है तो 2-3 और राउंड घुमा दीजिए, उसके बाद ये सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। तो चलिए, थैंक यू वंस अगेन फॉर वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद, जय भारत।